ये बाहर का मौसम भैया और ये एक बिस्कुट अंदर दे का दीजिएगा। मौसम। बिस्कुट सबकी फरमाइश हो रही है। बहुत और ये शाम के 6 बज रहे हैं। टाइम दिखाइए एक बार, 6 बज रहे हैं कितने? टाइम दिखा दे वीडियो में। 7 बज रहे हैं भाई। मतलब जितनी बार ये देखो, नज़ारा बहुत ही खतरनाक है। मतलब चलने में खतरनाक है, वैसे तो बहुत ही सुंदर है। जो भी घूमना पसंद करते हैं ऐसे मौसम में आना बहुत पसंद करें।